We also saw your new cart. Yeah. A new truck. Yeah. We today you are very lucky because today our new car just arrived in our loft. We have imported the new car from China, and the new car is automatically car. We can use the hydraulic system for open the cage for release the bird for training and the rest. Yeah. तो भाई न्यू कार्ट दिखाते हैं आपको पहले एक बार, और न्यू कार्ट जो पिजन रिलीज के, कैन वी शो देम? Yeah, sure. तो चले न्यू कार्ट दिखाते हैं। उससे पहले मैं बता दूं, चलो वहीं चल के बताते हैं आपको, आओ। तो भाई ये है वो पिजन कार्ट जो चाइना से आई है। मिस्टर कैनी उसको खोल रही है, जब तक मैं आपको इसका एक व्यू दिखा दूं। ये इस टाइप की कार्ट है, ठीक है, एक ट्रक है, और Yeah. या Open the left side. We have the both side, left side and right side. ओके। And we also can open the both side. तो ये इसी से ही खुल जाते हैं, बटन से ही, और इन्हीं बटन से बंद हो जाते हैं। We have the switch. Can I button try? off. Yeah. आपका भाई भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं इसलिए आपको। द ग्रीन वन इज फॉर Green ओपन, one is for open. रेड वन इज फॉर Red one क्लोज। is for close. Yeah. तो ग्रीन बटन दबाएंगे, ओह वी हैव टू Yeah. कीप इट प्रेस्ड, Yeah. तो ये खुल गया। और अब रेड बटन दबाएंगे तो ये बंद हो गया। तो ये बहुत ही अमेजिंग है। ऊपर वाले भी बंद हो गए। अगर हम इसको खोल के एक बार And both side here. Yeah. And both side here. Both ओके, side. ये देखो अंदर इस टाइप की बास्केट्स होती है, ये इस टाइप की बास्केट्स हैं। ओह, तो ये देखो ये भी उठने वाला है, For basket bird. so the bird does Yeah. not get dirty। Yeah. तो ये भी इसके अंदर उठने वाला मैकेनिज्म है ताकि बर्ड गंदी ना हो। और उसके बाद हाउ मेनी बर्ड्स आर केप्ट इन वन? Maybe 25 pigeon in one cage. तो 25 कबूतर आते हैं इसके एक के अंदर। तो देख लो, सारी चीज़ें आपको डिटेल में दे रहे हैं। रेसिंग के बारे में इतना आपको किसी ने बताया नहीं होगा। 25 कबूतर इसके अंदर आते हैं, एंड वी हैव द सेम ऑन द अदर साइड एज वेल, राइट? Yeah. ऐसे ही सेम अलग। हाउ मेनी टोटल पिजन्स कैन कम इन दिस शो? 6,000. तो इस 6,000 pigeon can inside here. इस पूरे कंटेनर की जो कैपेसिटी है वो 6,000 कबूतरों की है भाई, है ना मस्त चीज़। और ब्रांड भी दिखाई देते हैं आपको इस ट्रक का, कौन सा ब्रांड का ट्रक है ये वाला। सारी चीज़ें आज डिटेल में ले लो, क्योंकि आज मेरा भी मूड है। सुबह मेरी तबीयत ख़राब थी, बट अब कबूतरों को देख के ठीक हो गई है। तो ये हीनो कंपनी का है। 500 हॉर्स पावर, Yeah. 500 हॉर्स पावर का ट्रक है भाई। हीनो कंपनी का कबूतरों के लिए 500 हॉर्स पावर का ट्रक है। तो बहुत मज़े आ रहे हैं इस टाइप का, इस लेवल का शौक देख के। वो देखो कबूतर उधर उड़ रहे हैं।